Hello friends, welcome to Travel Dream. This is the part 2 of न्यू जर्सी स्नो वीडियो एंड जैसा कि मैंने आपको पार्ट 1 में बताया था, इस वीडियो में मैं आपको न्यू जर्सी का फार्मिंग एरिया का ड्राइव थ्रू व्यू दिखाऊंगा एंड फिर मैं आपको मर्सर काउंटी पार्क लेके चलूँगा जहाँ पे मैं आपको फ्रोजन लेक दिखाऊंगा। सोसाइटी में स्नो क्लीनिंग का काम चल रहा है। स्नो क्लीनिंग करने के लिए मशीन एंड हैंड दोनों का यूज हो रहा है। पार्क में किड्स स्नो स्लाइडिंग कर रहे हैं। पहले मैं आपको पार्क लेके चलता हूँ, फिर चलते हैं न्यू जर्सी के फार्मिंग एरिया एंड देन मर्सर काउंटी पार्क। यहाँ पे स्नो का माउंटेन बन गया है, तो इसे मिनी माउंट एवरेस्ट समझ के चलिए इसके टॉप पे चलते हैं, कुछ फ़ोटो ले लेते हैं। ओके, सो मैंने कार स्टार्ट कर लिया है। सो अब मैं आपको लेके चलता हूँ न्यू जर्सी के फार्मिंग एरिया में। हालांकि अभी ठंड का समय चल रहा है, तो अभी एक्चुअली मोस्ट ऑफ द फार्मिंग एरिया में कोई भी प्लांट्स अभी होते नहीं है, बिकॉज ऑल ऑफ देम वो लोग अभी कुछ भी अभी वहाँ पे फार्मिंग नहीं करते हैं। सो अभी ये तो पूरा स्नो से ही कवर्ड होगा। सो आई विल शो यू हाउ इट लुक्स लाइक इन, कैसा लगता है ये पूरा स्नो से कवर्ड। बिकॉज सी फार्मिंग एरिया क्या होता है, बहुत बड़ा होता है, तो ये पूरा स्नो से आपको दूर दूर से पूरा वाइट रंग का लगेगा, पूरा वाइट बेड लगेगा फार्मिंग एरिया में। सो दिस लुक्स वेरी ब्यूटीफुल। आई सी देम लास्ट जो स्नो हुआ था मैं वहाँ पे देखने गया था, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं आप लोग दिखाता हूँ कितना अच्छा लगता है ये। ये जो एरिया है ये पूरा फार्मिंग एरिया है, जो कि पूरा स्नो से अभी कवर्ड है। समर में ये पूरा फार्म कॉर्न के प्लांट से कवर्ड रहता है। सो आगे अभी बहुत सारी फार्म है। सो मैं आपको पूरा फार्म दिखाता हूँ। इस फार्म में कुछ प्लांट लगे हुए हैं, मुझे नहीं पता ये कौन से प्लांट है, बिकॉज से इन पे कोई पत्ते तो अभी है नहीं, बिकॉज ठंड में सारे पत्ते ट्रीज अपने पत्ते गिरा देते हैं पूरी तरह से। सो आप इंजॉय कीजिए फार्म्स को विथ म्यूजिक। I gotta bag it up. If I gotta act hard, then the clout what I'm chasing. Shorty pull up, slay, Jason. Pull up and cool, swerve, racing. I keep a check, blue faces. Low one ain't gotta hate on me. I'm on my grind, no Tony. Bitches gon' hate, they phony. Money stay on my side, never lonely. Feeling real pretty, all in my city. I got these bad bitches with me. I feel like Bruno, but call me Uno, cause I got one of them with me. And I'm a beast, pity, This shit gon' bang, shitty, Gotta put on for my city, Bitch, I keep everything I think I had enough. All this money got me acting up. सो इस फार्म में मुझे कुछ प्लांटेशन दिख रहे हैं। मुझे नहीं पता ये कौन सा प्लांट्स है, बट पीछे कुछ फार्म्स थे जहाँ मैंने क्रिसमस ट्रीज़ देखा कुछ फार्म्स में। सो ओके, सो आगे भी बहुत सारे एरिया है जहाँ पे फार्म्स है। आई थिंक मैं उस एरिया में नहीं जा रहा हूँ, बिकॉज जैसे अब चलते हैं मर्सर काउंटी पार्क, बिकॉज अब शाम होने वाली है, तो उसके पहले मर्सर काउंटी पार्क चल के भी वहाँ का वीडियो बना लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ट्रैवल ड्रीम। सो आज मैं हूँ मर्सर काउंटी पार्क में, और ये जो पूरा पार्क है पूरा स्नो से भरा हुआ है। तो अभी यहाँ 2 दिन पहले विंटर स्टॉर्म आया था, कल से विंटर स्टॉर्म था। तो आप देख सकते हैं पूरा पार्क चारों तरफ वाइट रंग का चादर ढक चुका है, जो कि बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। और वो जो सामने आप देख रहे हैं एक्चुअली वो लेक है, वो लेक पूरा फ्रीज हो चुका है, ऊपर से पूरा स्नो कवर है उसके ऊपर। सो दिस इज वेरी ब्यूटीफुल। आई मीन ऐसा है कि यहाँ पर ट्रेल भी नहीं दिख रहा है कहाँ चलना है, तो ऐसे ही चलाते हैं कि कितना हार्ड हो रहा है। देखिए कितना स्नो है, लगभग यहाँ पे
पूरा फ्रीज है और ऐसा लग रहा है इसके आगे पूरा लेक है। तो ये देखिए पूरा बर्फ़ ढक चुका है इस लेक पे और वो पूरा इतनी बड़ी सी लेक पूरा बर्फ हो चुकी है। बट मैं उधर जा नहीं रहा हूँ बिकॉज पता नहीं कितना ये फ्रीज होगा, हो सकता टूट के गिर जाए नीचे, इसलिए मैं आगे जा नहीं रहा हूँ। बट दिस लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल। अभी हवा बहुत तेज़ चल रही है जिसके कारण माइक बहुत ही नॉइज कैप्चर कर रहा है। सॉरी फॉर द नॉइज बट यू कैन सी दिस लेक इट्स कंप्लीट ग्लासी। सो पूरा ये फ्रीज हो चुका है। और मेरे पास पहले का ये वीडियो है, मैं पहले भी आ चुका है समर टाइम में। समर टाइम में मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ ये लेक कैसा लगता है। तो ये वीडियो मैंने समर टाइम में लिया था। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी लेक है। तो समर टाइम में यहाँ बोटिंग भी होता है। इतनी बड़ी लेक जो कि फुल्ली फ्रीज हो गया अभी इस एक्चुअली सरप्राइजिंग फॉर मी। सो कंपेयर टू लास्ट ईयर, इस ईयर न्यू जर्सी में स्पेशली बहुत ही हेवी स्नो हुआ है। सो लास्ट ईयर तो यहाँ आई थिंक 1 और 2 टाइम ही स्नो हुआ था, बट इस साल अच्छी 14-15 इंच का स्नो हुआ है। सो मैंने सुना है इंडिया में भी बहुत हेवी स्नो हो रहा है कुछ जगह पे, ऐसे कश्मीर और भी जो पहाड़ी इलाका है। One, 2, and 3. Ready? Yes. Niggas be mad as fuck, cause they know I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. I think I had enough, for this money got me. I am back to my society. With this I am closing this video. टुमारो मैं न्यू जर्सी के हाईएस्ट पॉइंट पे जा रहा हूँ, हाई पॉइंट स्टेट पार्क। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको हाई पॉइंट मॉन्यूमेंट एंड न्यू जर्सी हाई पॉइंट के से कैसा दिखता है मैं आपको दिखाऊंगा। इफ़ यू आर इंटरेस्टेड इन USA ट्रैवल एंड लाइफस्टाइल वीडियो, सब्सक्राइब द चैनल एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड कॉमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू जर्सी के हाईएस्ट पॉइंट पे। Niggas be mad as fuck, cause they know I gotta bag it up.